दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको 3D साउंड के बारे में एक एप्लीकेशन बताऊंगा। जैसा कि दोस्तों आपने यहाँ पर बहुत से 3D साउंड सुना है। अब यहाँ पर आप 3 लाइनों वाले पर क्लिक करके यहाँ पर आप अपना अगर म्यूज़िक पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये आपके रिंग ट्यून में सिलेक्ट हो चुका है। दूसरे नंबर पर जब आप यहाँ पर दोबारा क्लिक करते हैं, यहाँ पर मैसेज वाले डब्बे पर क्लिक करते हैं तो मैसेज आ चुकी है। तो मुझको इसका फीचर जो अच्छा लगा है, यहाँ पर आप किसी भी कॉन्टैक्ट का अलग से एक 3D साउंड जनरेट कर सकते हैं। जहाँ से दोस्तों आपने अपना कोई भी एक कॉन्टैक्ट सेलेक्ट करना है और वहाँ से आप अपनी इसकी ये वीडियो इसके ऊपर कोई भी एक ट्यून लगा सकती हैं। तो मैं आपको इसको डाउनलोड करने का तरीका बताता हूँ। दोस्तों इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप इसे वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, वरना आप इसे प्ले स्टोर से 3D साउंड के नाम से सर्च करके वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपने इसे इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपने इसे ओपन कर लेना है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और जो मेरे दोस्त मेरे यूट्यूब चैनल अफाक टेक्निकल्स पर नए हैं, उन्हें मैं रिकमेंड करूँगा कि वो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आगे घंटी के आइकन पर भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नई से नई वीडियो जल्दी से जल्दी मिल सकती है। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए खुदा।